क्या आपने कभी किसी परिंदे को इंजीनियरिंग करते देखा है? मिलिए वीवर बर्ड से, जिसे उर्दू में बयां कहते हैं। ये परिंदा घास के तिनकों से इतना खूबसूरत और मजबूत घोंसला बनाता है कि इंसान भी देखकर हैरान रह जाएं। ये घोंसले ना सिर्फ वाटरप्रूफ होते हैं, बल्कि इनका डिजाइन ऐसा होता है कि कोई सांप या शिकारी आसानी से अंदर नहीं जा सकता। दिलचस्प बात यह है कि नर परिंदा घोंसला बनाता है और अगर मादा को डिजाइन पसंद ना आए तो वो इसे मुस्तरद कर देती है और नर को दोबारा मेहनत करनी पड़ती है ना कमाल की मेहनत। ऐसी ही मजीद वीडियोस के लिए फॉलो जरूर करें।